हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। दोस्तों, आज हम जानेंगे खांसी के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। तो शुरू करते हैं। एक नींबू को पानी में उबालकर एक कप में निचोड़कर 2 चम्मच शहद डालकर मिला लें। इस प्रकार तैयार करके ऐसी 2 मात्रा सुबह शाम लें। खांसी में लाभ होगा। सीने में जमा हुआ बलगम पिघलकर बाहर आ जाएगा। आंवला और मिश्री समान मात्रा में लेकर आधा आधा चम्मच दिन में 4 बार चूसते रहने से खांसी ठीक हो जाती है। कफ गला और फेफड़ों में जम जाता है, घर घर की आवाज़ सांस के साथ निकलती है, तब टमाटर का सूप पीसी हुई काली मिर्च या लाल मिर्च डालकर इसे बनाकर गर्मा गर्म 4 बार नित्य पीने से लाभ होता है। टमाटर का सूप कफ नाशक होता है। पुदीने के 30 पत्ते, 8 काली मिर्च पीसी हुई, 1 गिलास पानी, स्वादानुसार नमक मिलाकर उबालें। उबलते हुए आधा पानी रहने पर इसे छानकर आधा नींबू निचोड़कर सुबह शाम पिएं। खांसी तथा ज्वर में लाभ होगा। 3 लौंग, जरा सी अदरक डालकर टमाटर का सूप बनाकर गर्मा गर्म नित्य 3 बार पीने से खांसी जुकाम ठीक हो जाते हैं। 1 किलो पानी में आधा किलो प्याज के टुकड़े, 400 ग्राम बूरा मिलाकर अच्छी तरह इसे उबाल कर ठंडा करके इसे छानकर 50 ग्राम शहद मिलाकर बोतल में भर लें। नित्य 2-2 चम्मच इससे पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाएंगी। तुलसी के 25 पत्ते, 10 काली मिर्च कूटी हुई, 200 ग्राम पानी में डालकर इतना उबालें कि 150 ग्राम पानी रह जाए। इसे ठंडा करके छान कर एक बोतल में भर लें। इसकी 3-3 चम्मच नित्य 3 बार पिएं। इससे खांसी ठीक हो जाएंगी। पुरानी खांसी जो किसी भी तरह ठीक न होती हो वह भी ठीक हो जाएगी। अदरक का रस 30 ग्राम, शहद 30 ग्राम मिलाकर नित्य 3 बार 10 दिन तक पिएं। दमा खांसी के लिए उपयोगी है। गला बैठ जाए, जुकाम हो जाए तो यह योग लाभदायक है। इसमें खटाई न खाएं, दही का प्रयोग न करें। दमा में अदरक को घी में तल कर भी ले सकते हैं। 12 ग्राम अदरक के टुकड़े करके 1 पाव पानी, दूध, शक्कर मिलाकर चाय की तरह उबाल कर पीने से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। घी में गुड़ डालकर गर्म करें। दोनों मिलाकर एक होने पर 12 ग्राम पीसी हुई सौंठ डालें। यह एक खुराक है। प्रातः भूखे पेट नित्य सेवन से जुकाम खांसी ठीक हो जाती है। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।